क्या बोल रहा है भाई? अरे यार वो मैं डॉक्टर के पास जा रहा हूँ यार, खांसी आ रही बहुत तेज। कैसी? अरे मैं यहाँ खांसता हूँ दूसरी जगह पहुंच जाता हूँ यार। पता नहीं कौन सी खांसी है यार, कौन सा वायरस है, बस उसी की दवा लेने जा रहा हूँ मैं डॉक्टर के पास। ठीक है। अरे देवा, ये गड़बड़ है बाबा। गया शिकार, अब मैं इसको खा जाऊंगा। रुक जा बे। कहाँ गया? अबे वहां लटका है। अबे फिर कहाँ चला गया भाई? ये तो मिल भी नहीं रहा, पकड़ा ही नहीं दे रहा है यार। अबे किधर गया बे? अबे वो लटका। चल। पता नहीं किस खांसी के मरीज से पाला पड़ गया भाई। भाई यहाँ पे क्या हो रहा है? और तो मैं भाई भूखा रह यहाँ पे क्या जाऊंगा हो भाई। रहा है? भाई किधर गया भाई? ये कहाँ फंस गया भाई मैं? भाई अबे ये किधर क्या हो गया रहा बे? है? अबे आज तो इस खांसी ने बचा लिया इस भूत से। अब इसका इलाज नहीं कराऊंगा मैं। कौन है ये लोग? कहां से आते हैं?